अरे भाई, नया घर बनवा रहे हो, बहुत खुशी की बात है। पर आपकी खुशी कुछ टाइम बाद टेंशन में बदल सकती है, क्योंकि आपके घर पे आने वाले हैं बिना बुलाए मेहमान। जैसे कि दीमक, सीलन और क्रैक्स, और इन सब के साथ फ्री में आएगा मेंटेनेंस। तो अपनी खुशी ऐसी ही जिंदगी भर रखनी है तो 4-5 केमिकल घर बनाते में जरूर यूज करो। नंबर 1 प्रीमाइस केमिकल, नंबर 2 एलिफेंट लिक्विड वाटर प्रूफिंग, नंबर 3 डॉक्टर फिक्सिट 112 और नंबर 4 डॉक्टर फिक्सिट रूफ सील क्लासिक न्यू। अब इन केमिकलों को यूज करने का सही तरीका क्या है, फॉलो करने के बाद कमेंट कर दो यूज। पूरी लिस्ट आपको कमेंट में मिल जाएगी।